हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल MG मेडिटेशन में। दोस्तों, आज का समय में कोल्ड का मौसम आ गया है और लोगों में सर्दी जुकाम खांसी की समस्या बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही है। और खांसी की समस्या का लोग कंफ्यूज रहते हैं कि मुझको खांसी आ रही है तो मैं कौन सा दवा लूँ, कैसे मेरी खांसी ठीक हो जाए। तो इसके लिए मैं आपको कुछ दवाओं के बारे में सजेस्ट करूँगा जिनके इस्तेमाल से आपकी खांसी की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इससे हमारा सबसे पहला आता है रेस्पिरा टेबलेट, जो खांसी की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। और इनके पड़े साल्ट और इंग्रेडिएंट और MRP की बात करें तो रेस्पिरा जो टेबलेट है, ये जो है इसमें जो साल्ट पड़े हैं बोरोक्सिल एंड साल्बुटामॉल एंड गुफेनेसिस। ये जो दवा है खांसी को ठीक करने में काम आती है। और इस दवा के इस्तेमाल, अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो इस दवा का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा रिस्पांस मिलेगा। और दोस्तों, यह दवा बहुत ही सस्ती और बहुत ही अच्छी है। इसकी प्राइस के बारे में बात कर लें तो इसकी प्राइस आप देख सकते हैं, इसकी प्राइस मात्र 6 रुपये है। यानी कि पूरे पत्ती की दवा जो 6 रुपये में है आपको मिल जाएगी। दोस्तों, खांसी में बहुत ही अच्छी इस दवा का रिस्पांस मिलता है। और दोस्तों, अगर आपको खांसी के साथ साथ सर्दी जुकाम में एलर्जी की समस्या है तो आप जो है मोक्जिन एल टेबलेट को ले सकते हैं, जो एक्वालाइफ कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इनमें पड़े साल्ट एग्रीमेंट की बात करें तो इसमें मोन्टिला का सोडियम एंड लियोसर्टर्जिन जैसे साल्ट एंड कॉम्पोजिशन में पड़े हुए हैं। और यह दवा जो है एलर्जी संबंधित खांसी में बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और इस दवा के इस्तेमाल करने से आपको एलर्जी संबंधित खांसी भी ठीक हो जाएगी, आपकी सर्दी जुकाम की समस्या भी ठीक हो जाएगी। और इसका इस्तेमाल जो है त्वचा संबंधित एलर्जी में भी किया जाता है। तो दोस्तों, इसकी प्राइस के बारे में बात करें, थोड़ी कॉस्टली दवा पड़ती है। इसकी प्राइस लगभग 140 रुपये है, लेकिन यह आपको मार्केट में कुछ कम दाम में भी इस दवा को आपको मिल सकती है, क्योंकि इसमें थोड़ी अच्छी खासी मार्जिन रहती है। दोस्तों, हमारा जो तीसरा टेबलेट है यह है एक एंटीबायोटिक अल्माक्स 500 mg, जिनकी पड़े कंपोजिशन की बात करें तो एमोक्सीसाइक्लिन इनमें पड़े साल्ट है। और यह दवा जो है एक एंटीबायोटिक है और इसका इस्तेमाल जो है आपके गले में इन्फेक्शन के कारण जो खांसी आती है उसको ट्रीट करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण खांसी जो आती है उसको ट्रीट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, एमोक्सीसाइक्लिन बहुत ही अच्छी दवा है, यह कई ब्रांड नामों से मिलती है। और यह दवा जो है एल्केम लैबोरेटरी LTD कंपनी द्वारा बनाया गया है, यानी कि एल्केम लैबोरेटरी लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया गया है। इसके ब्रांड नेम की बात करते हैं जो है मोक्सिकेम 500 अल्माक्स 500 के नाम से अवेलेबल है मार्केट में। और इसकी जो है प्राइस के बारे में बात कर लें तो प्राइस 80 रुपये होती है, लेकिन ये आपको दवा 5 से 6 रुपये पर टेबलेट के रूप में आपको मार्केट में मिल जाएगी। और ये बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक है। इसका इस्तेमाल जो है एंटीबैक्टीरियल खांसी में ट्रीटमेंट में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। और यह दवा बहुत ही अच्छी दवा है और बहुत ही अच्छा खांसी में इसका काम होता है, बहुत ही अच्छा रिस्पांस यह दवा देती है। दोस्तों, अगर आपको खांसी का समस्या है तो आप रेस्पिरा टेबलेट को दिन में एक सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। और मोक्जिनल जो टेबलेट है इसको जो है दिन में सुबह शाम 2 बार खाना खाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। और अल्माक्स 500 एमोक्सीसाइक्लिन यानी मोक्सिकेम 500 यानी कि साल्ट नेम जो है एमोक्सीसाइक्लिन है, इसको भी आप सुबह शाम दिन में 2 बार भोजन करने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इन तीनों दवाओं को आपको 5 दिन तक लगातार इस्तेमाल करना है। और इस दवा का इस्तेमाल करने से आपको खांसी की समस्या में काफ़ी राहत मिलेगी, आपकी खांसी समस्या ठीक हो जाएगी और आपको खांसी को ठीक करने में दवा बहुत ही ज़्यादा मदद कर सकती है। दोस्तों, बहुत ही अच्छी दवा है। लेकिन दोस्तों, इस दवा का इस्तेमाल अगर आप अपनी खांसी की समस्या में करना चाहते हैं तो आप एक बार ज़रूर डॉक्टर से एडवाइस ले लें, उसके बाद इस दवा का इस्तेमाल करें। दोस्तों, इस दवा का इस्तेमाल करने से आपको खांसी की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर मेरी बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेडिसिन से रिलेटेड सभी जानकारियाँ मिलती रहें। चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, किसी नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए ओके बाय।